दोस्तों 36 स्पेशल ट्रेन है साबरमती बनारस वाया गांधीनगर कैपिटल महाकुंभ मेला स्पेशल ट्रेन। इस ट्रेन के टोटल 6 ट्रिप्स होंगे। दोस्तों ट्रेन नंबर 09421 ये ट्रेन 19, 23 और 26 जनवरी को सुबह में 10:25 पे साबरमती से निकलेगी और ये ट्रेन अगले दिन दोपहर के 2:45 बजे बनारस पहुंचा देगी। वहीं पे बात करें रिटर्न की तो ट्रेन नंबर 09422 बनारस साबरमती महाकुंभ मेला स्पेशल ट्रेन, ये ट्रेन 20, 24 और 27 जनवरी को बनारस से शाम को 7:30 बजे निकलेगी और ये ट्रेन तीसरे दिन रात के 1:25 पे आपको साबरमती पहुंचा देगी। बात करें कोच कॉम्पिटिशन की तो इस ट्रेन में जनरल क्लास, स्लीपर क्लास, थर्ड एसी और सेकंड एसी के कोचेस होंगे। वहीं बात करें हॉल्ट्स की तो ये ट्रेन गांधीनगर कैपिटल, मेहसाना, फलनपुर, अबू रोड, पिंडवाड़ा, फैना, रानी, मारवाड़, बिवार, अजमेर, किशनगढ़, जयपुर, बंदीकुल, भरतपुर, आगरा फोर्ट, तुंदला, इटावा, गोविंदपुर, फतेहपुर, प्रयागराज और ज्ञानपुर रोड स्टेशन पर